दोस्तों, इस बहन की आवाज आपके दिल को छू जाएगी। आप भी सुनिए और इस वीडियो को आगे भी शेयर करना और इस बहन के लिए एक प्यारा सा कमेंट जरूर करना। सुनिए। बंजर जमी पे फूल की चादर बिछाए वो, बंजर जमी पे फूल की चादर बिछाए वो, पत्थर को मोम मोम को पत्थर बनाए वो, उसकी रजा, उसकी रजा से जहर भी बन जाता है दवा। व तो इज़्ज़ु मन तशा व तो ज़िल्लु मन तशा।